ठीक है, इस मेरा भी नवीन आप देख रहे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi 12 एंड 12 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन वगैरह प्राप्त होता है तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड शो नहीं करता, साउंड प्राप्त नहीं होता, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइएगा। तो यहाँ से आप क्या करिएगा, आप पहले तो चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन साउंड यहाँ से देखिए सेट है या नहीं। एंड उसके बाद यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड गाइस उसके बाद आप क्या करिएगा, आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा। एंड उसके बाद आपको नीचे में वाइब्रेट फॉर कॉल्स का ऑप्शन दिया जाता है, तो आप यह ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपको जब भी कोई भी इनकमिंग कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।